चिड़िया पैदाइशी नक्स के साथ पैदा होने वाला परिंदा उड़ने के काबिल नहीं था, जिसकी वजह से इसके वालिदैन गमगीन थे। इसके बावजूद बर्फ पुरज़्म रहा और अच्छी तरह से छलांग लगाना सीखा। एक दिन वो जंगल में कूदते हुए रोया, लेकिन एक बूढ़े अलूह ने इसे सुना और बताया कि वो अब भी एक परिंदा बन सकता है, गाना गाने, कीड़े खाने और घोंसले बनाने जैसी सरगर्मियों से लुत्फ़ अंदोज़ हो सकता है। चेरी ने महसूस किया कि उसे परिंदा बनने के लिए उड़ने की ज़रूरत नहीं है और उसने एक खुशगवार ज़िंदगी गुजारी। ये कहानी अपनी हुदूद से कत नज़र, हिम्मत न हारने और किसी भी चीज़ को हासिल करने की अहमियत को उजागर करती है।